100 में एक पैकेट, 100 में 1.5 किलो। ये बहुत सस्ता मुरब्बा बेच रहे हैं भाई साहब। 100 में कितना दे रहे हैं? 100 में कितना दे रहे हैं? 100 का दे रहे हैं। 100 का किलो? 100 का एक पैकेट है। ओरिजिनल रहता है 1 किलो। देखिए मुरब्बा है इनका, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। इधर करिए ना तो 100 रुपये का दे रहे हैं। हाँ, 1 किलो 100 ग्राम। तो ये कितना किलो होगा? आधा किलो? नहीं, 1 किलो 100 ग्राम। अच्छा, 1 किलो 100 ग्राम इसका वजन है और दे रहे हैं 100 रुपये में। हाँ चलिए, रोज बेचते हैं? हाँ। खुद बनाते हैं क्या? नहीं, फैक्ट्री से लाते हैं। फैक्ट्री से? हाँ, दूसरा होलसेलर लाता है, हम उससे लेकर के आते हैं। अच्छा, रहता है बढ़िया? हाँ, बहुत बढ़िया।